आज हम बलगम व सूखी खांसी से मुक्ति पाने का अनुभूत प्रयोग बताएंगे। आप पुराने नजले, जुकाम से, पेट खराब होने से या किसी अन्य कारण से बलगम अधिक आता है तो इससे मुक्ति का एक अनुभूत प्रयोग बता रहे हैं। सूखा आंवला तथा मुलहटी बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बना लें या बना हुआ चूर्ण बाजार से ले आएं। इस मिश्रण को 1 चम्मच सुबह तथा सायं गर्म पानी के साथ 1 हफ्ते तक लेंगे तो बलगम की परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। यदि आपको सूखी खांसी सता रही है तो सूखी खांसी को दूर करने के लिए बादाम गिरी, मुनक्का बीज निकालकर मुलहटी 10-10 ग्राम लें तथा चने के बराबर की गोलियां बना लें। दिन में 4-5 बार 2 गोली मुख में डालकर चूसें। कुछ दिनों में ही सूखी खांसी में आराम आ जाएगा। यदि आपको इस प्रयोग से लाभ होता है तो आप दूसरों को बताकर लाभ पहुंचा सकते हैं और प्रशंसा व पुण्य के भागी बन सकते हैं। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, दबाएं बेल आइकन और देखें वीडियो सबसे पहले।